अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो मैंने सोचा आज कोई वीडियो इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना ली जाए, क्योंकि आपको पता है यूट्यूब चैनल तो मेरा बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो मैं इसके ऊपर फुल फुल ग्रिप रखना चाहता हूँ। तो आज के लिए जो मैंने वीडियो सोची हुई है वो ये बनाई है कि एक ऐसा सेंटेंस जिसके अंदर पूरे अल्फ़ाबेट्स आ जाए, यानी ए टू जेड तक पूरा एक सेंटेंस के अंदर आपकी अल्फ़ाबेट्स आ जाएं। तो देखते हैं, मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, तो वहाँ पे देखते हैं कि कैसे होता है ये। जिसको पता है उसको पता ही। वैसे है तो ये काफ़ी पुरानी टेक्निक, लेकिन मैंने कहा चलो मैं भी शेयर कर दूँ यूट्यूब के ऊपर, तो हो सकता है मुझे भी कोई लाइक्स लिक्स आ ही जाए ना। चले नेक्स्ट चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर। अच्छा जी, ये हम आ गए अपनी स्क्रीन के ऊपर और ये हमने खोल लिया नोट पैड। नोट पैड वर्ड कुछ भी खोल सकते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे क्विक brown fox jumps over the lazy dog। एक पूरा सेंटेंस है, इसको हम बड़ा कर देते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि क्या सीन है, कि ए बी सी कितनी इसके अंदर आ रही है जी। ये हमने कर दिया इसको बड़ा, ठीक है। अब ए बी और सी और डी, ई कहाँ पे है जी? ये देखें जी, ई एफ, एफ के बाद क्या आता है? जी आता है। अच्छा जी, जी और एच कहाँ पे है जी? एच, ये एच, एच के बाद कौन क्या आता है जी? ए बी सी डी एफ जी एच आई, आई जे, जे के बाद के कहाँ पे है जी? के के ये के बाद एल, एम, एन, ओ और पी कहाँ पे है जी? पी, क्यू, आर, ये आर जी, और एस, एस, टी, यू, वी, एक्स, एक्स सॉरी डब्ल्यू पहले आता है, कोई बात नहीं। डब्ल्यू, एक्स और ये वाई और ये जी, यानी कि पूरी ए बी सी डी इसके अंदर है, पूरी ए बी सी डी। आप देख सकते हैं कोई ऐसा वर्ड नहीं है अल्फ़ाबेट का जो इसके अंदर अवेलेबल ना हो। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह मिलेंगे आपको एक ऐसी टेक्निकल वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।